नमस्कार फ्रेंड्स, जुगाड़ू यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा ये जो एंगल ग्राइंडर का जो चॉक होता है, ये आप घर पे कैसे बना सकते हो। ये आपको ऑनलाइन में करीब 300 रुपये में मिलता है और ऑफलाइन ज़्यादातर नहीं मिलता है। ये जो है ये 775 DC मोटर पे लगता है, इसको वर्क करता है। तो इसी चीज़ को मैं यहाँ पर PVC शीट की मदद से आपको बना के दिखाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो फ्रेंड्स, पहले हम एक PVC शीट लेंगे। ये मैं PVC पाइप को कट करके हीट करके मैं बनाया था। तो एक PVC शीट लेंगे और उस एंगल ग्राइंडर का जो चौक का ऊपर का जो लॉक है वो लेंगे। उसकी माप करके एक कट कर लेंगे इसको। आपके पास अगर ये नहीं हो तो आप इसकी मदद से इसका जो शेप है जो देख पा रहे हैं, ये स्टील का, इसके साइज का आप यहाँ पर कट कर लेना किसी भी कंपास की मदद से, या फिर ये जो शोल्डरिंग का जो ये आता है ये सेम माप का है, आप इससे भी गोल करके कट कर सकते हो। तो मैं फ़िलहाल इसका यूज़ करूँगा। तो चलिए मार्कर से इससे मार्क कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम मार्क कर लिया हूँ, तो इसको हम कट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं कुछ पीसेस कट कर लिया हूँ। यहाँ पर जो है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 पीस है। यहाँ से एक को हम बाद में यूज़ करेंगे। तो ये जो 9 पीस है इसको एक के ऊपर एक रख देंगे। तो उससे पहले हम इसका सेंटर निकाल लेंगे। मैंने पहले से ही इसका सेंटर निकाल के रखा हूँ। देखिए इसका ये सेंटर है। तो इसमें एक होल करेंगे। ये जो DC मोटर का जिसका जितना डायमीटर है उसके हिसाब से हम इसमें होल करेंगे। ठीक है, तो चलिए इसमें होल करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं होल कर लिया हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, इन सभी में इस माप का होल कर लेते हैं, सभी में मार्क करके। तो फ्रेंड्स देखिए सभी में होल हो चुका है, 10 पीस में होल हो चुका है, सिवाय एक छोड़ के। ये कहाँ पे लगेगा मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, ये लंबा सा एक नट लेंगे, नट बोल्ट जो बोलता है, मेरे को कंफ्यूज हो जाता है। तो इसके अंदर एक एक करके हम इसको डालेंगे। डालने के बाद जो सुपर ग्लू है, सुपर ग्लू से यहाँ पर इसके ऊपर डालेंगे। डालने के बाद फिर एक और इसके अंदर दे देंगे। ठीक है, तो इसको अच्छी तरह से इसे चाप लीजिए। तो देखिए यहाँ पर एक इस टाइप का कुछ बन चुका है। अब इसको निकालना है तो ऐसे करके निकाल सकते हैं आप, इसको ऐसे निकाल सकते हैं। पहले तो अभी तो निकालना नहीं है, तो इसको अंदर यहाँ पे फिक्स कर देंगे। अब फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, ये जो नट है उसका जो बोल्ट है उसको हम यहाँ पर लगा देंगे। अच्छी तरह से टाइट कर देंगे, ढीला नहीं होना चाहिए।
ठीक है, अभी तो ठीक है। तो फ्रेंड्स अब हम इस ड्रिल मशीन की मदद से इसको घिस लेंगे, घिस के स्मूथ कर लेंगे। मैं यहाँ पर चाकू का यूज़ कर रहा हूँ, तो बाद में सैंड पेपर से भी इसको घिस के अच्छी तरह से स्मूथ कर लेंगे। देखिए यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरह से सैंडिंग हो चुका है। तो अब हम इस ब्लेड को लगाने के लिए यहाँ पर एक स्लॉट बनाएंगे। तो स्लॉट बनाने के लिए पहले हम यहाँ पर मार्कर से मार्किंग कर लेंगे। अब हम एक चाकू की मदद से यहाँ पर कट कर लेंगे, कट करके स्लॉट बनाएंगे। चलो, बहुत परेशानी के बाद ये हो चुका है। तो देखिए यहाँ पर एक स्लॉट टाइप का बना चुका हूँ मैं। तो क्योंकि ये जब लगेगा तो ये पूरा सीधा हो जाएगा, तो देख पा रहे हैं। तो चलिए अब ड्रिल से इसको खोलते हैं। फ्रेंड्स देखिए ये यहाँ पर अच्छी तरह से फिट बैठ रहा है, और जो एक पीस छोड़ा था उसको हम इसके ऊपर ऐसे लगाएंगे। तो यहाँ पर कैसे लगाएंगे, तो यहाँ पर 2 होल करेंगे, होल करके स्क्रू के मदद से हम इसको फिक्स करेंगे। तो चलिए इसको होल करते हैं। तो देखिए, तो यहाँ पर करेंगे एक और यहाँ पर करेंगे एक। तो फ्रेंड्स चलिए अब इसको डीसी मोटर में फिक्स करते हैं। इसको फिक्स करने के लिए थोड़ा सा हथौड़ा मार के इसको लगाना पड़ेगा। तो चलिए लगाते हैं। ये फ्रेंड्स ये लग चुका है। तो अब इसके ऊपर हम ब्लेड को रखेंगे। रखने के बाद हम इसको उसकी मदद से लॉक कर देंगे। यहाँ पर हम 2 स्क्रू का यूज़ करेंगे। 2 स्क्रू के मदद से इसको यहाँ पर फिक्स कर देंगे। तो चलिए इसको टेस्ट करके देखते हैं कैसे घूमता है या नहीं। तो पहले तो हम एक वायर को ऐसे लगा देंगे। बहुत ही बढ़िया घूम रहा है यार। तो देख पा रहे होंगे इसका मोटाई। हम इस रॉड को काटेंगे अब। देखिए फ्रेंड्स ये कितना मोटा एक लोहे का
स्क्रू है, इसको काट के दिखाएंगे।